अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल उसामा के। बड़े भाइयों को ज़रा फ़ीड चेक करवाएं। ये देखें, फ़ीड के अंदर अगर आपको फ़ीड ज़रा महंगी पड़ती है तो आप इसमें खुद से गंदम के दाने और मकई वगैरह एक्स्ट्रा चीज़ें भी शामिल कर सकते हैं। बाकी ऑयल वगैरह, फ़िश मील वगैरह, प्रोटीन वगैरह ऑलरेडी फ़ीड में सारा कुछ शामिल होता है। आ जाए जी, आगे आ जाए। तो यही राज है दोस्तों चूज़ों की ग्रोथ अच्छी करने का। इस टाइम 138 चूज़े जो हैं माशाल्लाह से 60 दिन की एज में, 65 दिन की एज में इनका जो वज़न है वो 600-700 ग्राम परिंदे आप देखिए कितने एक्टिव हैं। ये सारे वैक्सीनेटेड चूज़े हैं और फार सेल भी अवेलेबल हैं। जिस दोस्त भाई को चाहिए हो वो हमसे रब्ता कर सकता है।